सर सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन. I'm Ricky Meneses and I'm the founder of this platform called CMPL, which is basically an ecosystem created to connect contract manufacturers, food and non-food, with packaging, all under one roof. आज जो यहाँ पे सर CMPL का जो एक्सप्रो लगा है, किस तरह का एक्सप्रो है, क्या है, उसके बारे में बताना चाहेंगे. This exhibition, like I said, connects contract manufacturers. So the idea is to get retailers, brands, startups, D2C brands, platform where they can find contract manufacturers, develop new product lines and find all kinds of suppliers under one roof. ये CMPL Expo कितने दिन का यहाँ पे लगा है और कितनी कंपनियों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है? पहले तो ये CMPL का चौथा एडिशन है एंड यहाँ पे वी आर गेटिंग मोर देन 200 एग्जीबिटिंग कंपनीज हु आर पार्टिसिपेटिंग विद अस. दिस इज फॉर टू डेज, ऑन द 28th एंड 29th ऑफ अप्रैल. टुडे वाज द इनॉग्रेशन दिस मॉर्निंग. कौन कौन सी कंपनियों ने यहाँ पे मतलब पार्टिसिपेट किया है, कौन सी बड़े ब्रांड हैं? लिस्टेड कंपनीज जैसे आप रोजारी बायोटेक इज देयर, व्हिच इज वन ऑफ द लीडिंग यू नो मैन्युफैक्चरर्स, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरर्स इन द होम केयर क्लीनिंग एंड नाउ इन द पर्सनल केयर स्पेस एज वेल. वैनिटी केस ग्रुप ऑफ कंपनीज, हिंदुस्तान फूड्स, स्टेरा इंडस्ट्रीज, ग्रीन कॉस्मेटिक्स, गोदावर ग्रुप, अ लॉट ऑफ वेल नोन नेम्स हु हैव बीन इन द FMCG स्पेस आर एग्जीबिटिंग. बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स हैं यहाँ पे, बहुत सारे मार्केटिंग वाले हैं और यहाँ पे रिटेलर्स भी आए होंगे, और मतलब कस्टमर्स के लिए क्या बेनिफिट्स है? इंडिया में ऐसा देयर वाज नो प्लेटफॉर्म वेयर वी कुड कनेक्ट मैन्युफैक्चरर्स. वी यूज्ड टू रिलाई ऑन गूगल टू फाइंड सप्लायर्स. थ्रू दिस एग्जीबिशन आवर ऑब्जेक्टिव इज टू गिव रिटेलर्स अ प्लेटफॉर्म वेयर दे कैन फाइंड service providers, ingredients, raw materials, contract manufacturers and packaging solution providers to build their brand under one roof. CMPL का जो आज एक्सप्रो आपने दो दिन का है, जैसे आपने बताया 28 से 29 है, इतना बड़ा एग्जीबिशन एक्सप्रो लगाना कितनी मतलब मैनेज, किस तरीके से आपने मैनेज किया, किस तरीके से? So we've been fortunate कि we've got a great team, small in size but big in passion and we have the support of the industry. So after COVID, this is the first time, you know, CMPL is coming up with such huge exhibition, inviting so many manufacturers and brands from across India. So, I mean, what are you expecting out of this? What do you think? Will it be a huge success? It looks like a huge success because the turnover is like, and the turnaround of people is like excellent. But what are you expecting? Like, I mean, we've been quite conservative in terms of what our expectations were because of the COVID situation that happened for the last couple of years. Like I said earlier, we've been thankful and grateful that the industry has supported us, and the numbers have exceeded our expectations. And as you can see, the show is fully occupied. We've got two halls here at this venue, and there's not an inch of space which is there. We are very happy with the feedback which we have received, where exhibitors have mentioned that this being the first major contract manufacturing event post the COVID situation, it gives them a chance to reconnect with the industry, to show them what new they have been doing over the last couple of years, new product lines that they have developed. And for the retail community, it's a best platform because they can find multiple suppliers of food, beverage, non-food supplements, nutraceuticals, all under one roof. So I think if you are looking for contract manufacturers, if you're looking for interesting niche concepts, packaging suppliers, brand design agencies to develop your brand, develop strategies to build your brand, then I think CMPL is the place to be. ओके, हिंदी में बोल रहे हैं? हाँ, हिंदी. हमारी कंपनी अंबिक फाइटर एक्सपेक्ट प्राइवेट लिमिटेड जो कि दिल्ली से है, और हमारी तीन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी उत्तराखंड में है. हम लोग हर्बल एक्सट्रैक्ट्स से ही हमारा काम शुरू हुआ है, और पिछले कुछ सालों से हम लोग कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग और प्राइवेट लेबल कर रहे हैं हेल्थ केयर प्रोडक्ट का और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का. CMPL का पहला प्लेटफॉर्म जो कि आज से 3 साल पहले आया था, हम लोगों ने वहाँ से पार्टिसिपेट करना शुरू किया. उसके बाद में जो ऑनलाइन वर्जन किया था वर्चुअल, वो भी हम लोग थे,
और ये जो सेकेंड वर्जन है ये तो फिर काफ़ी अच्छा काफ़ी बड़ा है, जहाँ पे हम लोग अपना हेल्थ केयर का और पर्सनल केयर का जो पूरा रेंज हम लोगों ने डेवलप किया है वो प्रोटीन्स कर रहे हैं। उसके अलावा जो हम लोगों ने रिसर्च बेस बिकॉज बॉम्बे फैक्ट्री में रिसर्च बेस डेवलपमेंट किया, जो नया प्रोडक्ट का डेवलपमेंट कर रहे हैं वो लोग यहाँ पर शोकेस कर रहे हैं, जिसमें से एक बायोइम्यून है जो बेसिकली कोविड के टाइम पे डेवलप किया हुआ है, एक बहुत अच्छा एंटीवायरल है, इम्यूनोमॉड्यूलेटर है, उसको ओरल लेजर फॉर्म में यानी कि आपको टैबलेट फॉर्म में भी ले सकते हैं एंड अच्छा लेजर स्प्रे भी हम लोगों ने डेवलप किया हुआ है, ये हमारी नई फाइंडिंग्स हैं। इसके अलावा पर्सनल केयर के अंदर भी हम लोग हैम बेस, टिबोक्रॉन बेस और ग्रीन कॉफी बेस काफ़ी सारी नई रेंज लेके आ रहे हैं जो कि कॉन्टैक्ट मैन्युफैक्चरिंग एंड प्राइवेट लेबलिंग के लिए अवेलेबल है। आपने सर ये CMPL एक्सपो में किस तरीके से पार्टिसिपेट किया और जो आप मैन्युफैक्चरर्स हैं तो आप मार्केटिंग वालों के लिए या फिर विजिटर्स के लिए क्या ऑफर्स है यहाँ पे? तो जैसे मैंने बताया कि हमारी कंपनी रिसर्च कंपनी है और हम लोग नए नए प्रोडक्ट डेवलप करके लेके आते हैं जो कि मार्केटिंग कंपनियाँ उनको आगे मार्केट करती हैं, हम लोग उनको रिसर्च प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड इवन कॉम्पिटिशनली प्रोडक्ट बना करके देते हैं, एक रेडी प्लेटफॉर्म तैयार करके देते हैं जो कि मार्केटिंग कंपनी आगे लेके जा सकती है। तो ये हमारा वैल्यू एडिशन है कि उनको कुछ नहीं करना, उनको रेडी प्रोडक्ट मिलता है और वो आगे जा करके मार्केट कर सकते हैं। CMPL का अगर नेक्स्ट एक्सपो लगता है कहीं पे तो आप वहाँ पे पार्टिसिपेट करेंगे? CMPL एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म रहा है खास करके हमारी जैसी कंपनियों के लिए जो कि कॉन्टैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में थी और आई और पीछे जो कोविड का सिस्टम रहा उस टाइम पे ये बहुत अच्छा ग्रोथ किया। तो जैसे मैंने आपको बताया कि सारे प्रोडक्ट लगभग OTC प्रोडक्ट हैं, बट हाँ जैसे मैं ये बायोमिन के बारे में बात कर रहा हूँ, ये एक आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट बेस्ड है जो कि जिसका कि पेटेंट फाइल किया हुआ है और इसका सेफ्टी और क्लिनिकल स्टडी हो चुकी है, तो ये डेफिनेटली डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन भी चल सकता है और OTC भी चल सकता है। तो ये जो मार्केटिंग कंपनी इसको किस सेगमेंट में लेके आती है उसके बेस पे ये उसे होगा, बट अदरवाइज सारे प्रोडक्ट। तो इसका जो एड कैंपेन है वो स्टार्ट हो चुका है कि लोगों को अवेयरनेस के लिए? नहीं, ये B2B है, बेसिकली हम कंपनियों को बता रहे हैं, जो कंपनी मार्केटिंग कंपनी है इसको फिर अपने ब्रांड में जा करके मार्केट कर सकते हैं। और जो डायरेक्ट सेलिंग है जो कंज्यूमर डायरेक्ट बाय कर सकते हैं उसका कुछ कैंपेनिंग चल रहा है क्योंकि उसके अवेयरनेस में कुछ अभी क्योंकि हम लोग जैसे मैंने आपको बताया कि हम तो कंपनियों को प्रपोज कर सकते हैं उनको B2C में कैसे अवेयरनेस लेके आनी है, जब वो मार्केटिंग कंपनियाँ डिसाइड करती हैं उनके साथ हम जॉइंटली डिसाइड करते हैं। सर सबसे पहले आपका इंट्रोडक्शन दीजिए। मायसेल्फ साहिल शाह, डायरेक्टर गुड़ावत कंज्यूमर लिमिटेड। सर क्या कहना चाहेंगे आज यहाँ पे CMPL एक्सपो में जो आपने पार्टिसिपेट किया है, किस तरीके से पार्टिसिपेट किया है, क्या कहना चाहेंगे? सो हम लोग गुड़ावत संजय गुड़ावत ग्रुप से बिलोंग करते हैं। सो हम लोग स्टेपल्स में एडिबल ऑयल, जैगरी पाउडर, शुगर ऐसे प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करते हैं, साथ ही इम्पल्स कैटेगरी में कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, स्नैक फूड प्रोडक्ट्स हैं वो सब मैन्युफैक्चर करते हैं, जिसके लिए हम शोकेस कर रहे हैं हमारे मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ क्या है, जिनमें पार्टिसिपेट किया है CMPL। कितना बेनिफिट है आपने जो CMPL एक्सपो में आपने पार्टिसिपेट किया है? यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ को शोकेस करने के अलावा और भी क्या क्या मैन्युफैक्चरिंग डेवलपमेंट्स है वो भी हमें मालूम पड़ती है इसके कारण से, एंड वी गेट टू नेटवर्क विद अदर वेंडर्स एंड अदर मैन्युफैक्चरर्स इन दिस। किस तरीके से कोलैबोरेशन हुआ आप लोगों का और किस तरीके से यहाँ पे आपने मतलब पार्टिसिपेट किया? के साथ हम लोग टच में थे, उन्होंने एक्सप्लेन किया कि क्या होता है, लास्ट ईयर कैसा हुआ था ये इवेंट, एंड देन वी थॉट कि वी शुड डू दिस ईयर। आपके प्रोडक्ट के बारे में कुछ बताइए, कौन कौन से प्रोडक्ट है, क्या है? सो हम लोग ने जैसे मैंने अभी आपको बताया कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 1400 करोड़ का टॉप लाइन हिट किया था ये कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में, जिसमें हमारे पास जैगरी पाउडर से लेके सॉल्ट सब स्टेपल्स कैटेगरी में, इम्पल्स कैटेगरी में बेकरी है, स्नैक फूड, कार्बोनेटेड ड्रिंक, जूसेस, टेट्रा पैक सब कुछ है। जैसा कि आप मैन्युफैक्चरर्स हैं, ठीक है, मार्केटिंग वालों के लिए क्या है यहाँ पे, रिटेलरों के लिए क्या है और विजिटर्स के लिए क्या है? मार्केटिंग एंड रिटेलिंग के बारे में हमने स्टार लोकल मार्ट के नाम से रूरल कन्वीनियंस स्टोर्स का चेन स्टार्ट किया है, तो जिसमें हम फास्टेस्ट ग्रोइंग रिटेल ये चेन है, जिसमें कन्वीनियंस शॉपिंग के साथ हम लोग कंज्यूमर एक्सपीरियंस को इम्पोर्टेंस देते हैं। इसमें हमने लास्ट मंथ 75 स्टोर्स को क्लॉक किया है, हम लोग फास्टेस्ट ग्रोइंग चेन से अभी रूरल कन्वीनियंस स्टोर्स।
और भी लोगों से आप क्या कहना चाहेंगे जो लोग आपसे मतलब जुड़ना चाहते हैं या CMPL एक्सपो से कनेक्ट होना चाहते हैं तो किस तरीके का? हम लोग के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग के लिए जुड़ सकते हैं, हम लोग वेंडर्स को अच्छे अगर वेंडर्स हैं तो उनके साथ होप टू सी संजय गोडावत ग्रुप या गोडावत कंज्यूमर ग्रुप पार्टिसिपेट एवरी CMPL इवेंट फ्रॉम हियर। Is there any other expo also that you are participating? Not as of now. Okay. How do you otherwise connect with the brands and your, you know, target audience and your consumers? How otherwise, apart from the expo? Otherwise, we have marketing experts helping us with the marketing, online, offline marketing. Okay. We have a set of distributors, distribution helping us with the distribution of products.